सैलरीड टैक्स पेयर हो, एचआरए और होम लोन इंटरेस्ट दोनों साथ में क्लेम कर रहे हो, तो समझो आपने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को अपने घर बुला लिया। एचआरए का क्लेम वैलिड तब माना जाएगा जब आप सच में किराए के घर में रह रहे हो, दोनों एक साथ में एक शहर में एक ईयर में होगा, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जरूर बोलेगा somebody is lying। रेंटल एग्रीमेंट्स, ईएमआई स्लिप्स, एड्रेस प्रूफ सब मैच करना होगा। अगर मैच नहीं हुआ तो डिपार्टमेंट से सीधे आपको नोटिस आएगा, साथ में 200% पेनल्टी भी लगेगी और 24% इंटरेस्ट भी देना पड़ सकता है। टैक्स बचाना हो तो प्लानिंग करो, जुगाड़ नहीं। फेक रेंट दिखाओगे तो घर पर नोटिस आएगा पक्का, और आईटी डिपार्टमेंट कहेगा लेट्स वेरीफाई। सो फाइल योर इनकम टैक्स रिटर्न with valid deductions only for future peace of mind. Still having doubt? Ask your chartered accountant. I CA Ilesh Patel, your trusted growth partner. Thank you.